ओके क्लास, पेज नंबर 92 पे ये जो बर्ड है स्टेप बाय स्टेप आप देख रहे हैं, इसको हमने फर्स्ट ऑफ ऑल ब्लैक स्केच पेन से आउटलाइन करना है। और जो ये ब्लैक की डिटेलिंग है, आई बॉल के साइड वाला पार्ट वाइट छोड़ के देन ब्लैक फिलिंग है, इस पार्ट को आप स्केच पेन से पहले ही कर लीजिए, इट्स बेटर, क्योंकि ऑयल पेस्टल थोड़ा सा करने में आपको बाद में प्रॉब्लम ना आए, इसलिए इसको ब्लैक वाला जो इफेक्ट क्रिएट करना है इसको हम स्केच पेन से ही कर लेते हैं। देन अब कलरिंग के लिए मैंने यहाँ पे ब्लू का शेड, लाइट वाला ब्लू शेड, स्काई ब्लू इफेक्ट ऊपर से स्टार्ट करते हुए बीच में भी यही वाला पार्ट आ जाएगा। जिस तरफ आप इसकी शेडिंग कर्व में जैसे देख रहे हैं वैसे ही हैंड की मूवमेंट करते हुए आएंगे। स्काई ब्लू टोन हल्का हल्का लगाया। अब इसमें हमने ब्राउन, जो डार्क वाला ब्राउन है, यहाँ से डार्क ब्राउन ऐड करेंगे और इसको स्काई ब्लू से मर्ज कर देंगे। देन नेक्स्ट येलो ऑकर, इस पार्ट में हल्का हल्का शेड देते हुए लाइट टू डार्क करना है, इसलिए पहले येलो ऑकर के साथ थोड़ा सा ये येलो वाला शेड मर्ज कर दीजिएगा। येलो ऑकर और येलो लेमन येलो या गोल्डन येलो कोई भी आप ले सकते हैं, राइट। अब इसके बाद डिटेलिंग जो हम करेंगे डार्क ब्राउन शेड लेके, इससे पहले स्कारलेट रेड ले लेते हैं। स्कारलेट रेड के टोन इसमें नज़र आ रहे हैं, कहीं कहीं पे स्कारलेट रेड का इफेक्ट एक क्रिएट करेंगे। देन फाइनल टचअप जो हमने देना है वो हम इसको ब्राउन से देंगे। ये वाला पार्ट भी बहुत नीटली करना है, स्कारलेट रेड शेड। एंड देन अब हमने ब्राउन यूज़ करना है। ब्राउन से जो ऊपर का टेक्सचर दिया हुआ है उसको क्रिएट करेंगे। अब लास्ट में हमने ग्रे वाला शेड लेना है। ग्रे शेड के आप स्ट्रोक्स देखेंगे, यहाँ हल्का हल्का इफेक्ट इस पार्ट में, और ये वाला एरिया स्ट्रोक्स ग्रे से हैं, इसको कवर अप करेंगे। एंड देन येलो की शेडिंग, बहुत लाइट येलो का इफेक्ट इस पर्टिकुलर पोर्शन में आप देख रहे हो, यहाँ हमने येलो से शेड कर दिया। एंड देन लास्ट में आप ब्लैक शेड लेंगे और कहीं कहीं पे जो डिटेलिंग है हल्का हल्का शेड ब्लैक से लाइट सा क्रिएट कर देंगे। बहुत ज़्यादा फिल नहीं करना है, टेक्सचर क्रिएट करना है बस हमने इस पोर्शन को भी। यहाँ पे भी आप देखेंगे ये टेक्सचर ब्लैक से एजेस स्टार्ट करते हुए ग्रे में मर्ज हो जाएगा। अब इसमें नीचे की तरफ आपको ग्रे से इसका शेडो बनाना है। बर्ड का जो शेडो टेल के साथ बना हुआ है वो पहले हल्का सा ग्रे ये वाला लगा लीजिए, एंड देन लाइट वाला ग्रे, डार्क ग्रे और लाइट ग्रे को मिक्स करके आपने इसका शेडो क्रिएट करना है, राइट। तो ये वाला पेज नंबर
92 की बर्ड बहुत सिंपल है, लाइट टू डार्क जो स्ट्रोक्स देने हैं शेडिंग के वो किस वे में देंगे। आई होप अब आपको ये वाला क्लियर हुआ होगा। नाउ नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, पेज नंबर 93 पे दो बर्ड्स बनी हुई हैं, पैरेट एंड नीचे वाला ये बर्ड। तो इसको भी हमने स्टेप बाय स्टेप करना है, वही शेड्स जैसे लाइट टू डार्क। पैरेट देखिए कितना कलरफुल है। तो टॉप पोर्शन से हम स्टार्ट करते हुए आते हैं, स्काई ब्लू के साथ डार्क ब्लू का इफेक्ट मर्जिंग वे में, और इसमें इसकी बीक में स्कारलेट रेड जो थोड़ा सा बाहर आए उसको स्क्रैचर से क्लीन कर लीजिएगा बेटा, ठीक है। देन येलो वाला पार्ट, लाइट स्ट्रोक्स हम पहले फिल कर लेते हैं जहाँ जहाँ हमें येलो इफेक्ट नज़र आ रहा है। अब इसमें हम देखिए इसमें पिंक शेड भी है, पिंक के साथ हमें थोड़ा सा रेडिश टोन भी मर्ज करना है। और नीचे की तरफ आप यहाँ देखोगे पर्पल टोन भी है, तो इस पोर्शन में हमने पर्पल के साथ इसे मिक्स कर दिया, ठीक है। जैसे स्ट्रोक्स आप देख रहे हो कलरफुल, उसी वे में इसको हम करते हुए जाएंगे। अब इसमें इसका जो टेक्सचर है वो क्रिएट करिएगा। ब्लैक वाला पोर्शन सबसे एंड में, राइट। लाइट ग्रीन से ऐसे इफेक्ट क्रिएट करते हुए, देन डार्क ग्रीन से हम फिनिशिंग देंगे इसमें। पर्पल टोन को यहाँ पे भी अप्लाई करेंगे, फेस वाले पार्ट में भी आप देखोगे पर्पल के टेक्सचर हैं। इस तरीके से मर्ज कर देंगे इसको, एंड देन डार्क ग्रीन यूज करेंगे। बेस शेड देने के बाद अब इसमें हमने डीप ग्रीन कलर यूज करके इसके स्ट्रोक्स दे देने हैं। ये इफेक्ट क्रिएट हुआ। इसके फीट वाला पार्ट हमने ग्रेइश टोन से दिया, एंड देन अब ब्लैक शेड यूज़ करेंगे। ब्लैक से कहीं कहीं पे ऐसे जो विंग्स का डिटेलिंग है वो हमने सबसे लास्ट में ब्लैक शेड यूज़ करके इसको फिनिशिंग टच देना है। आईज़ के लिए इसको प्रोमिनेंट कर लेते हैं थोड़ा सा, और आई के अंदर आप देखोगे ना हल्का सा रेडिश कलर है, तो वो रेड फिल कर देंगे। एंड देन यहाँ पे ट्री के जो स्ट्रोक्स ब्रांचेस हैं ब्राउन से करने के बाद येलो ऑकर से शेड कर दोगे, एंड देन ब्लैक से लास्ट में कहीं पे जैसे टेक्सचर क्रिएट किया हुआ है ब्रांच का वो ऐड करेंगे, राइट। अब लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन यूज़ करके पीछे की जो लीव्स हैं बहुत सॉफ्ट सी लीव हैं, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, बट इम्प्रेशन ऐसा है लीव्स का। तो इसमें हमने लाइट ग्रीन एक बार स्ट्रोक्स दे दिए और उसको थोड़ा थोड़ा एक शेड डार्क से शेडिंग कंप्लीट कर दिया। राइट, तो इस तरीके से ये जो पैरेट है ये आपने कंप्लीट करना है। नाउ लास्ट वाली बर्ड, इसमें देखिए शेडिंग बहुत सिंपल है, ज़्यादा इसमें शेड के स्ट्रोक्स
है नहीं, मोस्टली वाइट और ब्लू से ही किया हुआ है, बट इसकी बीक से स्टार्ट करेंगे ब्राउन शेड देते हुए आईज के साइड वाला पार्ट थोड़ा डार्क करके फिलिंग करेंगे। और अब इसमें जो स्ट्रोक्स दिए हुए हैं, हमने फर्स्ट जो शेड लगाना है स्काई ब्लू, शेड लगाते हुए इसकी एक बेसिक लाइन बना ली, शेड्स बना लिए। और अब हमने इसको कोबाल्ट ब्लू है, कोबाल्ट ब्लू वाले शेड से मीडियम टोन देंगे। देन लाइट वाला पर्पल टोन, राइट, लाइट पर्पल टोन से डिटेलिंग इसकी। बाकी एरिया वाइट रहेगा। आप वाइट कलर करना चाहें बाद में वाइट से थोड़ा सा मर्ज कर सकते हो, और आप एज इट इज़ वाइट छोड़ना चाहो तो एज इट इज़ भी उसको हम वाइट छोड़ सकते हैं, राइट। अब इसके बाद नीचे वाले पार्ट में यहाँ पे थोड़ा सा ब्राउन शेड लेके इस पार्ट को आउटर लाइन करा, और अब वाटर इफेक्ट जो हमें देना है स्काई ब्लू से वाटर इफेक्ट की तरह ये अप्लाई करेंगे और इसको मर्ज कर देंगे वाइट से। एंड देन पूरी प्रॉपर मर्जिंग करने के बाद हल्का हल्का कोबाल्ट ब्लू जो है उसका शेड यूज़ करके फिनिशिंग इसकी देंगे, राइट। बैकग्राउंड में देखें, बैकग्राउंड में लाइट वाला ग्रीन, लाइट ग्रीन के स्ट्रोक्स हैं, वर्टिकली वे में ऊपर की तरफ ये स्ट्रोक्स देते हुए लाइट ग्रीन के। एंड देन डार्क ग्रीन से यहाँ पे बुशेस वाला पार्ट क्रिएट करेंगे, थोड़ा थोड़ा इफेक्ट इसका डार्क ग्रीन से कंप्लीट कर देंगे।